बचाओ ग्रैनी। हाय भैया, उड़ा डाला। ये ले बोट की चाबी और ठीक करके दे। आप भी ठीक करके देता हूँ। ग्रैनी इसमें फ्यूल तो है ना? हाँ, वो ग्रैंडपा का देसी पेट्रोल डाल ग्रैनी दिया। वो देसी पेट्रोल नहीं, देसी दारू थी। मुझे कुछ भी नहीं सुनना, वो अभी के अभी ठीक करते हैं, मैं तुझे ठीक करूँ। ठीक है मैं कुछ करता हूँ। अरे ये खुद कैसे चलने लगी? चबा डालूंगा प्रेम से। अब तू कौन है भाई? ना मैं मुन्ना, चबा डालूंगा प्रेम से। अरे भाई मुझे क्यों डरा रहा है? अंधो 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 उड़ा डालूंगा ग्रैनी को। अरे रुक जाओ मुन्ना भाई। अंधो अंधो सामने से